अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे साबूदाने की खीर, जो कि गर्मी के मौसम में तो बहुत ही मज़े की लगती है। खीर बनाने के लिए हमने तकरीबन 1 किलो दूध। जब ये दूध अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसमें 2 चम्मच खुश्क दूध के डाल देंगे। आप किसी भी ब्रांड का खुश्क दूध ले सकते हैं। दूध डालने के बाद हम इसको लगातार ताकि ये अच्छे से दूध हल हो जाए। इससे भी दूध काफ़ी गाढ़ा हो जाता है। साथ हमने लिया है तकरीबन 3 से 4 चम्मच साबूदाना। इसको हमने 15 से 20 मिनट के लिए भिगो कर रखा था। अब हम इसका बाकी पानी निकाल कर इसको उबलते हुए दूध में डाल देंगे और तकरीबन 8 से 10 मिनट के लिए इसको अच्छे से पकाएंगे। जब ये अच्छे से पक जाएगा तो ये क्रिस्टल बॉल्स की तरह लगेंगे। ये बहुत ही देखने में भी प्यारे लगते हैं और खाने में भी इसका बहुत ही मज़ा आता है। आपके पास अगर मेवाजात हैं तो आप इसमें डाल लें। मेरे पास इस वक्त बादाम ही थे तो मैंने बारीक बादाम काट कर इसमें डाल देने हैं और साथ ही मैं 2 से 3 चम्मच चीनी के डाल दूंगी। ये देखिए माशाल्लाह से कितनी प्यारी गाढ़ी होनी शुरू हो गई है। आप गर्मियों में बच्चों को ये ज़रूर बना कर दें और लंच के बाद खाने का तो और ही मज़ा आता है। ये हमारी बिल्कुल तैयार होने को है। ये देखें कितनी प्यारी गाढ़ी सी खीर बनकर तैयार हुई है। ये हमने 2 से 3 चम्मच कटे हुए बादाम शामिल कर दिए हैं। अब हम इसको मज़ीद टेस्ट और खुशबू देने के लिए इसमें थोड़े से पत्ते ज़ाफ़रान के डालेंगे ताकि इसमें बहुत ही प्यारी खुशबू आए। इससे इसका रंग और जायका दोनों चेंज हो जाएंगे। हमने बहुत ज़्यादा पहले नहीं डाला क्योंकि जो ये पकेगा तो इसकी खुशबू बहुत ही तेज़ हो जाती है। अब हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह से कितनी ही प्यारी खीर बनकर तैयार हुई है और इसमें ज़ाफ़रान का रंग भी शामिल हो रहा है। उम्मीद है कि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।